दोस्तों, अधिकतर लोग अपने नाक के अनचाहे बालों को उखाड़ देते हैं और उन्हें लगता है कि इससे कुछ नहीं होगा, लेकिन होता इसका उल्टा ही है। दरअसल आपके नाक के बाल फिल्टर का काम करते हैं, जो हानिकारक जलन पैदा करने वाले बैक्टीरिया को आपके शरीर में जाने से रोकते हैं और इन बालों को हटाने से यह फिल्टर कार्य करना बंद कर देता है और ये ही बैक्टीरिया आपके पूरे शरीर में फैल जाता है और फिर श्वसन के द्वारा ये आपके मस्तिष्क में चला जाता है। लेकिन आगे क्या होगा वो जानने से पहले आप इंडिया और पाकिस्तान के झंडे में से सबसे ज्यादा किस झंडे को पसंद करते हो? और अगर आप भी मेरी तरह इंडिया के झंडे को पसंद करते हो तो इस वीडियो को लाइक करो, और ज्यादा ही पसंद करते हो तो मुझे फॉलो करो, और बहुत ही ज्यादा पसंद करते हो तो कमेंट बॉक्स में जय हिंद लिखना मत भूलना, क्योंकि मैं देखना चाहता हूं कि हमारे इंडिया के लिए कितने लोग लाइक करते हैं। दोस्तों, इससे आपके मस्तिष्क में दर्द हो सकता है और बहुत ही गंभीर नुकसान भी हो सकता है।